तो दोस्तों, ओल्ड इज गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर आज मैं आपको चंदन से बनी हुई होम्योपैथिक दवा के गुण बताऊंगा। चंदन बहुत ही महंगी लकड़ी होती है और इसकी तस्करी करते हैं और प्योर चंदन की लकड़ी मिलना ही मुश्किल है। इसको घिस के मस्तक पे लगाते हैं और बहुत सी दवाइयों में काम आता है। और चंदन का जो लकड़ी से निकला हुआ तेल वो तो बहुत ही महंगा है। तो उसी चंदन से होम्योपैथिक में जो दवा बनी है जिसका नाम है ओलियम सेंटाली, इसके गुण दोष मैं आपको बताता हूँ। ओलियम सेंटाली औषधि मूत्र जलन प्रणाली और सुजाग रोग में बहुत ही अच्छा असर करती है। ये औषधि उत्तेजक संक्रमण को दूर करने वाली होती है तथा बलगम को समाप्त करने में भी उपयोगी होती है। विभिन्न रोगों के लक्षणों के आधार पर ओलियम सेंटाली का प्रयोग करना चाहिए। लिंग से संबंधित लक्षण: लिंग के उत्तेजित होने पर दर्द होना, लिंग की चमड़ी पर सूजन आना, लिंग में से गाढ़ा पीले रंग का स्राव निकलना, नाभि के भाग में अंदर तक दर्द का होना जैसे लक्षणों में रोगी को ओलियम सेंटाली देने से लाभ होता है। पेशाब से संबंधित लक्षण: पेशाब का बार बार आना, पेशाब करते समय पेशाब की नली में जलन होना, लिंग के मुंह पर सूजन आना, पेशाब की धार का कम होना, गुर्दे के भाग में बहुत तेज दर्द होना, पेशाब के रास्ते पर गेंद दबाए जाने जैसा महसूस होना, पुराने सुजाग के रोग के साथ बहुत ज़्यादा गाढ़ा स्राव सा आना, पेशाब की नली में जलन सी होते रहना आदि लक्षणों में ओलियम सेंटाली औषधि का सेवन कराना लाभदायक है। देखिए, ये जो दवा है तो वैसे चंदन ठंडी तासीर होती है, लेकिन होम्योपैथिक में ये बलगम को बाहर निकाल के फेंकती है। इसके अलावा पेशाब संबंधी और लिंग के अंदर जलन वगैरह जो मैंने बताए हैं, इन सब लक्षणों में ये बहुत बढ़िया काम करती है। जबकि ऐसी तकलीफ़ों के अंदर कितनी ही जांचें डॉक्टर लिख देते हैं, कितनी ही दवाइयाँ लिख देते हैं और रोगी ये सोचता है कि मेरे को ये क्या हो गया, मेरे को नली में भारीपन क्यों, पेशाब में जलन क्यों। तो ओलियम सेंटाली का प्रयोग करना चाहिए। अब इसका प्रयोग कैसे किया जाए? ओलियम सेंटाली का मदर टिंचर आता है, तो 1 से लेकर के 10 बूंद खाली कैप्सूल के अंदर डाल देना चाहिए। खाली कैप्सूल बाजार में खूब आते हैं 4-4 आना में। 1 से 10 बूंद, अगर छोटा बच्चा हो तो 2 बूंद 3 बूंद, बड़ा आदमी हो तो 10 बूंद डाल सकते हैं। ये कैप्सूल में डालकर रोगी को खिला देना चाहिए। ओलियम सेंटाली की 2-3 बूंदों को चीनी के साथ लेने पर रोगी की खुशकुशी खांसी दूर हो जाती है। बोलो आप। खासकर जब रोगी को खांसी के साथ बहुत ज़्यादा बलगम आता है तो इस तरह की खांसी को ये ठीक करता है। ओलियम सेंटाली का अगर पोटेंसी में आप काम में लेंगे तो आप लाभ में रहेंगे, क्योंकि मैं जहाँ तक समझता हूँ कि ओलियम सेंटाली का मतलब चंदन का, इसका जो मदर टिंचर है वो चंदन के तेल से बनता है। तो मार्केट में खूब आता है, लेकिन
मेरा जहाँ तक अनुमान है, अनुमान ही नहीं बिल्कुल यूँ सत्य मान लो, कोई 150 रुपये इधर उधर, महज 20 ml की शीशी का आप यूँ मान के चलो मदर टिंचर का 3,500 रुपया कॉस्ट आती है। इतना महंगा इसका मदर टिंचर आता है। कहीं कहीं कोई लोकल फार्मेसी है वो 30 ml 3,700 में भी दे देती है। तो देखिए कोई तकलीफ़ होती है तो ख़रीदनी पड़ती है। और जहाँ तक होता है तो 30 पोटेंसी से काम चलाएं और दिन में 3 बार लें, उससे रोग ठीक हो जाए तो बहुत अच्छी बात। नहीं होता है तो फिर इसके मदर टिंचर को काम में लिया जाना चाहिए। और अगर आप ये सब कुछ भी नहीं कर सकते तो अगर बाज़ार में आपको 100% प्योर चंदन का तेल मिल जाता है तो जो पतासा होता है चीनी का बना हुआ, तो एक पतासे में 3 बूंद इस तरह सुबह दोपहर रात को ये खाने से शरीर के अंदर जहाँ भी मूत्र नली में या और कहीं भी जलन वगैरह ये हो रही हो तो ये ठीक हो जाती है। लेकिन अगर बलगमी खांसी, खुशखुशी खांसी अगर इस तरह की हो तो फिर आपको होम्योपैथिक ओलियम सेंटाली 30 पोटेंसी का प्रयोग करना पड़ेगा। देखिए बहुत महंगाई हो गई। कोई टाइम के अंदर मैसूर का चंदन का तेल एक 25 ml की शीशी एल्यूमिनियम की, तो मैं उसको लाता था बाज़ार से कोई 150-200 रुपये के अंदर। अब उसके दर्शन ही गायब हो गए। वो चीज़ कहाँ है? उसका कान के अंदर कुआं लगा लेता तो खुशबू नहीं जाती थी, 4-4 5-5 दिन तक खुशबू नहीं जाती थी। तो जिस तरह लोगों का असली तेल बाज़ार से गायब हो गया, चंदन का असली तेल है बाज़ार से गायब हो गया। कोई आपको इत्तेफाक से मिल जाए वो एक अलग बात है। तो सबसे अच्छा है कि होम्योपैथी का सहारा लो, कम पैसे में आपका काम होगा और आपका जो भी प्रॉब्लम है वो ठीक होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे सब्सक्राइब जरूर कीजिए।